हेलो फ्रेंड्स, माई सेल्फ रितिका अग्रवाल। मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज हम देखेंगे तुलसी अश्वगंधा टी कैसे बनता है। इसे बनाने के लिए हमें ये सब इंग्रेडिएंट्स चाहिए। सॉसपैन में हम 2 कप्स ऑफ वाटर लेंगे। फिर हम तुलसी लीव्स डाल देंगे। इसके बाद हम क्रश्ड दालचीनी डाल देंगे। थोड़े से ब्लैक पेपर पाउडर डालेंगे। थोड़े से जिंजर डालेंगे। फिर हम अश्वगंधा पाउडर को डाल के मिक्स कर लेंगे। सॉसपैन को हम 5 से 7 मिनट तक ढक के रख देंगे सो दैट इसके फ्लेवर्स पूरी तरीके से एब्जॉर्ब हो जाए। 5 मिनट के बाद आप देख सकते हैं इसके फ्लेवर्स पूरे एब्जॉर्ब हो गए हैं। अब इसे हम छान लेंगे। फ्रेंड्स, इसके पहले मैंने एक और वीडियो बनाया है जिंजर टर्मरिक टी, उसे अगर आपने नहीं देखा है तो उसे देख लीजिए। अब इस टी में हम थोड़े से लेमन जूस ऐड कर देंगे। लेमन जूस ऐड करने के बाद हमारा तुलसी अश्वगंधा टी रेडी हो चुका है।